के वीडियो की। देखो हमारी ट्रेन कितनी तेज पटरियों पे दौड़ रही है, वाह कितनी प्यारी लग रही है। ओहो काफी मजा आ रहा है। देखो ये पटरी पे कैसे दौड़ रही है, इसमें छोटी सी लाइट भी जल रही है दोस्तों। ये देखो तीनों गाड़ी कैसे एक दूसरे से लड़ाई कर रही है। हटो हटो तुम लोग आपस में हटो, हमारी ट्रेन को डिस्टर्ब ना करो, हमारी ट्रेन को पटरी पे दौड़ने दो, हटो यहाँ से जल्दी हटो। देखो हमने कार को हटा के दूसरी तरफ रख दिया है, अब हमारी ट्रेन देखो दिखेगी। अब यहाँ से देखना इसका लुक कितना अच्छा आएगा, वाह कितनी प्यारी लग रही है ब्लैक कलर की ट्रेन, वाह ओहो कितना मजा आ रहा है। देखो ट्रेन में बच्चे देखो कितना मजा देख रहे हैं। देखो यहाँ पे अभी ट्रैक्टर के ऊपर देखो जीप खड़ी हुई है, इसको भी हटाते हैं, इसको सही से रखते हैं। ओहो वाह कितना मजा आ रहा है। देखो दोस्तों कितना मजा आ रहा है इधर। चलो चलो इधर ट्रेन को बंद करते हैं, अब आगे हम हमारे खिलौने दूसरे देखो कितने जेसीबी कितनी प्यारी लग रही है, खड़ी हुई है, ऑटो है, दो चिड़िया हैं। तुम लोग यहाँ क्या कर रही हो, बहुत देर से पेड़ पे बैठी हो। ओहो चलो अब घर की रखवाली करो, वाह कितना प्यारा लग रहा है। ये येलो कलर की चिड़िया, इसको भी रखते हैं घर के पास। तुम लोग सब लोग बैठ के घर की रखवाली करो। ओह ये क्या है, ये तो बहुत बड़ा सा बॉक्स दिख रहा है, इसमें देखते हैं दोस्तों क्या है इसमें। देखें कुछ आप लोगों के लिए कुछ गिफ्ट है क्या, वाह कितना प्यारा लग रहा है। चलो इसको ओपन करते हैं। ओ ये तो खुल नहीं रहा है। चलो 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 जल्दी ट्राई करो, खोलो इसको, खोलने की खोलने की कोशिश करो, जल्दी जल्दी जल्दी। ओहो वाह मजा आएगा, वाह ये तो इसमें तो खिलौने लग रहे हैं। ये तो खिलौनों की अनबॉक्सिंग हो गई, बहुत सारे खिलौने इसमें तो लगभग 10-15 खिलौने, वाह मजा आने वाला है। इसमें तो देखो रेड येलो पर्पल ग्रीन ऑरेंज बहुत सारे खिलौने, वाइट। तो सबसे पहले चलो देखो ये एवेंजर्स का, इसको देखते हैं, इसको ओपन करने की कोशिश करते हो। खुल जाओ खुल जाओ, ये देखो वाह खुल गई। ओहो दोस्तों कैसे हो तुम, वाह। चलो अब दूसरे खिलौने को उठाते हैं, ये है चिड़िया चुगने वाला खिलौना, वाह देखो व्हाइट और पिंक कलर की चिड़िया देखो कैसे चुग रही है, दाने को कैसे चुग रही है, वाह। देखो चलो अब दूसरे खिलौने को देखते हैं। ओहो मजा आने वाला है। अब इसमें से किसको उठाते हैं दोस्तों, आप ही लोग बताओ। पहले थोड़ी सी जगह बना लेते हैं फील्ड में, नहीं तो इसको रखेंगे कहाँ। ओहो वाह काफी मजा आने वाला है। अब देखते हैं हम लोग सबसे पहले ये ब्लू कलर की उठाते हैं रेसिंग कार को। हेलो दोस्तों कैसे हो, चलो इसको यहाँ रखते हैं। उसके बाद में दूसरी उठाते हैं, कौन सी गाड़ी को, रेड कलर की, मेरा फेवरेट कलर है रेड। आप लोगों का दोस्तों कौन सा है जल्दी बताओ, लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो। ओहो ये ऑरेंज कलर की कार, इसको भी रखते हैं यहाँ पे। अब हमारी कौन सी कार की बारी है दोस्तों, ये है ग्रीन कलर की, वाह ये भी मेरा फेवरेट कलर है। वाह देखो ढोलक राजा बैठे हुए, इनको हटाओ यहाँ से, थोड़ा जगह बनाओ, नहीं तो अमीर गाड़ियाँ कहाँ पार्क करेंगे। ओहो प्लेन, व्हाइट कलर की प्लेन, देखो स्माइल करती हुई प्लेन, वाह कितनी कितनी खुश है ये यहाँ से निकल के। ये स्कूल बस येलो कलर की, जिससे आप लोग पढ़ने जाते हो। ओहो मजा आने वाला है। टैक्सी, जिससे पापा अपने आपके ऑफिस जाते हैं, वाह देखो ये कैसे खड़ी हुई है कितनी। ये टैंकर, जिससे हमारे पानी भर के इधर उधर भेजा जाता है, वाह ओहो काफी मजा आने वाला। बॉक्स तो दोस्तों खाली हो गया है, इसको चलो हटाने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले देखेंगे ये लोग क्या कर रहे हैं, वो तुम लोग तो सो रहे हो, उठो जल्दी उठो। देखो सारी गाड़ियां तुम्हारी बगल में रख दी गई हैं, देखो तुमको कितना मजा आएगा। चलो हम लोग देखते हैं ये क्या चीज आ गई, ये तो नई चीज लग रही है, ये तो लट्टू है ग्रीन और रेड कलर का। चलो दोस्तों हम लोग इसको नचाने की कोशिश करते हैं, हमको पता है ये बहुत तेज से नाचता है और आपको भी मजा आएगा। देखो अभी हम लोग नचाने की कोशिश करते हैं। ओहो वाह देखो रेड और ग्रीन कलर का लट्टू नाचता हुआ, वाह। दोस्तों जल्दी जल्दी आप चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, जिससे इस तरह का और भी वीडियो देख पाओ, वाह। चलो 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 ये तो रुक गया, चलो इसको दोबारा ट्राई करते हैं दोस्तों, इसको नचाने की कोशिश करते हैं। आपको मजा आया होगा ना, पक्का मजा आया होगा आप लोगों को दोस्तों। ओहो वाह देखो दोबारा ट्राई करते हैं। ये आपके हमें लग रहा है ये ज्यादा तेज से नाचेगा। ये दोस्तों ये बहुत तेज से नाच रहा है, वाह। सब लोग जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो। ओहो वाह देखो मजा आने वाला है। ये देखो बहुत देर तक नाच रहा है दोस्तों, वाह। हेलो फ्रेंड्स, देखो मजा आया ना तुम लोगों को। देखो ये एक नई चीज है खिलौने में ऐड हुई है, कितना प्यारा लग रहा है, वाह। चलो ये तो गिर गया, बस इसको बंद करते हैं और इसको उठा के रखते हैं यहाँ पे एवेंजर्स के पास में। चलो ये बॉक्स भी उठा देते हैं, जिससे हमारी फील्ड में थोड़ी सी जगह हो जाए दोस्तों, वाह।
अब देखो यहाँ पे हमारा घर, यहाँ पे बहुत सारी चीजें हैं, चिड़िया है, ढोलक राजा है, कार्स है और बहुत सारी ढोलक राजा। तुम ढोलक बजाओ, जल्दी जल्दी ढोलक बजाओ, जिससे हम लोग आगे की वीडियो की शुरुआत करें। अब तुम बंद हो जाओ, अरे बंद हो जाओ भाई, बंद हो जाओ, ढोलक राजा बंद हो जाओ। अब हम लोग चलो इन गाड़ियों को सही से सजाते हैं। ये ग्रीन, ब्लू और उसके बाद में हम लोग रखते हैं ये स्माइली कार्स। वाह, ओहो कितनी मजेदार लग रही हैं। ऑरेंज, येलो, ब्लू, वाइट, बहुत सारी गाड़ियां। वाह, मजा आ रहा है दोस्तों, हमको तो बहुत मजा आ रहा है, आप लोगों को भी मजा आ रहा होगा। जल्दी जल्दी वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो दोस्तों, जल्दी जल्दी करो। ओहो वाह, देखो कितनी प्यारी प्यारी लग रही हैं ये गाड़ियां। देखो ये अवेंजर्स खड़ा हुआ है, इसको भी रखते हैं यहाँ पे बाकी गाड़ियों के साथ में। ओहो वाह, इसको रखते हैं यहाँ पे ढोलक राजा के बगल में और ये बाकी गाड़ियां यहाँ खड़ी रहेंगी। देखो कितना प्यारा लग रहा है, सब गाड़ियां एक साथ खड़ी हुई हैं। वाह, सब चलने के लिए तैयार हैं दोस्तों, इनकी रेसिंग भी कराएंगे। तुम सब लोग यहाँ बैठ जाओ, यहाँ तुम भी बैठ जाओ। अब हम लोग क्या करते हैं, तुमको देते हैं गेंद खेलने के लिए, तुम लोग गेंद बैठ के यहाँ पे खेलो। देखो ब्लैक और व्हाइट कलर की गेंद, आपस में तुम तीनों लोग गेंद खेलो, लड़ाई मत करना, केवल गेम खेलना बस। देखो ऑटो खड़ा हुआ है और डंपर खड़े हुए हैं हमारे पास, कितनी सारी गाड़ियां हैं। देखो दोस्तों लट्टू है, यहाँ ट्रेन की पटरी बिछी हुई है और ट्रैक्टर है, जीप है, बहुत सारी गाड़ियां हैं दोस्तों। ओहो हो वाह, मजा आ रहा है। वाह, कितना मजा आ रहा है दोस्तों। चलो इसको चलाने की कोशिश करते हैं पटरी पे। वाह देखो चल रही है, सारी गाड़ियां चलने वाली गाड़ियां हैं। देखो ये आपस में लड़ने की कोशिश कर रही, नहीं नहीं तुम लोग लड़ो नहीं।